الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على قائد المرسلين وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بلند آواز نال پڑھی الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين الله رب العزت حمد و ثنا تو بعد درود و سلام بارگاہ سید الانبیاء محبوب کبریا شفیع روز جزا نبی اکرم شفیع معظم تاجدار متحا سرور کائنات فخر موجودات باعث تخلیق کائنات صدر بزم کائنات مصدر کائنات وجہ کائنات جناب احمد مصطفی محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ والہ و بارک وسلم علی بعد عزیز القدر حاضرین کرام اج دا ای پاکیزہ اجتماع حاجی محمد انور انصاری مرحوم صاحب دے ختم چہلم دے سلسلے وچ میں اور آپ باب حاضر ہوں اسی تعزیت کرنے واسطے بھی آئے ہیں اور اس علیہ ثواب وچ بھی حاضر ہوں حاجی صاحب دے والد گرامی جناب حاجی غلام محمد انصاری صاحب انہاں دے برادران جناب محترم المقام صاحب حاجی محمد اسلم صاحب حاجی محمد اشرف صاحب انہاں دے صاحبزادگان جناب محمد وقاص انور محمد سفیان انور دعا گو ہوں کہ رب تعالی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی عظمت دا صدقہ اللہ حاجی محمد انور انصاری صاحب دے درجات دی بلندی فرمائے جنت الفردوس وچ اعلی مقام نصیب فرمائے حاجی محمد اسلم صاحب اور انہاں دے بزرگوار جناب حاجی غلام محمد انصاری صاحب تمام برادران اور بیٹیاں نو اللہ کریم صبر جمیل دی توفیق عطا فرمائے میرے انتہائی موزود محترم نقیب ملت اسلامیہ برادر مکرم جناب الحاج محمد افتخار احمد رضوی صاحب نے اپنے نقابت دل پذیر نال اپنے حسین الفاظ نال آپا باب نو محسوس فرمایا میں دیگر تمام احباب حاجی یاسین صاحب برادر جناب برادر طریقت جناب محمد ارشاد انصاری صاحب تمام برادران دا بھی شکر گزار ہوں گرامی قدر حضرات اس خاندان دے نال میرا بڑا پرانا رشتہ ہے محبتاں دا عقیدتاں دا اور میں تے خطیب بن کے کدی بھی نہیں آیا نکل ہمیشہ بھائی بن کے انہاں کول اج تذیت کرن واسطے حاضر ہاں اللہ کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقہ مرحوم دے درجات بلند فرمائے وقت بہت زیادہ گزر گیا میں زیادہ دیر تھوڑی سمخراشی نہیں کرنی موت ایک اٹل حقیقت ہے الموت جسر فرمایا کہ موت ایک قل دا نام ہے یوصل الحبیب الی الحبیب
ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆਦਾਰ ਕਿਸੇ ਦਰਿਆ ਜਾਂ ਨਹਿਰ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਤੇ ਪੁਲ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਦੋਨੋਂ ਅਤਲਾਫ ਵਿੱਚ ਜੁੜੇ ਲੋਕ ਵਸਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਾਬਤਾ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਅਲ ਮੌਤ ਜਸਰ ਮੌਤ ਵੀ ਇੱਕ ਪੁਲ ਜਿਹੜਾ ਦੁਨੀਆ ਔਰ ਆਖਿਰਤ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਸਾਹਿਬ ਈਮਾਨ ਇਸ ਪੁਲ ਤੋਂ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਫਿਰ ਇਹ ਸਮਝੋ ਕਿ ਯੂਸਿਲੁਲ ਹਬੀਬ ਇਲਲ ਹਬੀਬ ਤਾਲਿਬ ਤੇ ਮਤਲੂਬ ਦੀ ਮੁਹਿੱਬ ਤੇ ਮਹਬੂਬ ਦੀ ਆਸ਼ਿਕ ਤੇ ਮਾਸ਼ੂਕ ਦੀ ਖਾਲਿਕ ਤੇ ਮਖਲੂਕ ਦੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਲ ਮੌਤ ਤੁਹਫਤੁਲ ਮੂਮਿਨ ਫਰਮਾਇਆ ਮੌਤ ਮੂਮਿਨ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਫਾ ਹੈ। ਇਸਲਾਮ ਨੇ ਮੌਤ ਦਾ ਤਸੱਵਰ ਔਰ ਤਖੈਲ ਤਬਦੀਲ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤਾ। तमाम अदियान ते मज़ाह वाले इस समझ सन के मौत मिट जावां दा नाम है, पर नबी पाक ने दसया के मौत मिटन दा नाम नहीं है। अल्लाह ने इरशाद फरमाया मन आमिल सालिह मिन ज़करिन औ उनसा फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा। अल्लाह फरमाता कि यारी मेरे ना लग जाए ते मरण तो बाद मैं मरण ते नहीं देंदा, पावे औरत होवे पावे मर्द होवे। अल्लाह फरमांदा फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा, असि उन्हें एक पाक जिंदगी अता कर देने हां। ਮੌਤ ਮਿਟਣ ਦਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ, ਮੌਤ ਰੂਹ ਤੇ ਜਿਸਮ ਦੀ ਜੁਦਾਈ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ। ਇਹ ਇਸਲਾਮ ਨੇ ਦੱਸਿਆ। ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਰੋਣੇ ਕਿਉਂ ਆ? ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਵਿੱਚ ਛੋੜੇ ਤੂੰ ਤੇ ਕੰਮ ਤੋਂ ਰੋਂਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗਵਾਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਦੋਂ ਸੁਣਿਆ ਹੈ, ਹਾਜੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਕਿ ਹਾਜੀ ਗੁਲਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਅੰਸਾਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਵੀ ਆਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਬੇਟਾ ਵਿਸਾਲ ਕਰ ਗਿਆ, ਅੱਜ ਆਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੇਟੇ ਦਾ ਵਿਸਾਲ ਹੈ। ਸੁਲੇਮਾਨ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ, ਮਗਰ ਆਪਨੇ ਤਖਤ ਉਤ ਤਾਜ ਛੋੜਿਆ ਤੇ ਇੱਕ ਕਮਰੇ ਚ ਬੰਦ ਹੋ ਕੇ ਦਿਨੇ ਵੀ ਰੋਣਾ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਗਮ ਵਿੱਚ ਰਾਤ ਵੀ ਰੋਣਾ। यार यो यार रोवे तो यार दा दिल करता है मैं अपने यार नु चुप करावा। अल्लाह करीम ने इरादा फरमाया कि मैं भी अपने यार नु चुप करावा। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह लिख देने कि अल्लाह ने दो फरिश्तों नु भेजा कि जाओ मेरे यार नु तसल्ली दे के आओ। दो फरिश्ते इंसानी शक्ल च आए थे, आके अर्ज की थी नबी अल्लाह असी तुहाडे कोल फैसला करावन आया। अल्लाह के नबी हजरत सुलेमान अलैहि सलाम तक खत तशरीफ फरमाए, फरमाया कि मुकदमा बोलो। एक ने अर्ज की थी कि हुजूर मैं बीज बोया, मैं उदी गोटी की थी, मैं उन्हें पानी देता रहा, उदी चुप धुप ते छां दा ख्याल किया, मौसम दा ख्याल किया। बीज विचों जो पौधा निकलिया तो मेरिया सदरा से मेरिया उम्मीदा जवान होम लग दी, पौधा जवान हो रहा मेरी उम्मीद जवान हो रही। जो फल लगन का वेला आया ना, इस जालिम ने मेरा पौधा मेरा बूटा मेरा दरख्त कट दिता है। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दूसरे को फरमाया कि तू ओदा पौधा ही नहीं, ओदा दरख्त ही नहीं, ओदियां उम्मीदां कट दित्तियां। उन्हें अर्ज की लजपाल जरा इन पिछो कि इन्हें बीज बोया कि आपने फरमाया कि तू दरख्त किथे उगाया, किथे बीज बोया? वो कहने लगा हुजूर मैं चौक च दरख्त बीजिया, चौक च दरख्त उगाया। आपने फरमाया तेनु नहीं पता जेड़े चौक चौक दे विच दरख्त उग जावन, जेड़े लोगां दी राह विच आवन उन्हां नूं कटना पैंदा है। ते फरिश्ते भी अपनी असल हालत ते जागे ते कहण लगे नबी अल्लाह जेड़े दरख्त चौकां विच उग जावन उन्हां नूं कटना पैंदा है, क्योंकि लोगां दी राह विच आ जांदे ने, ते जेड़ा मौत दी राह च आ जावे उन्हां भी जाणा ही पैंदा है। ਉਹਨੂੰ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਮੌਤ ਵੀ ਜਵਾਨ ਤੇ ਬੁੜੇ ਪਾਣੀ ਵੇਖਦੀ। ਇਹ ਜਦੋਂ ਆ ਜਾਏ ਤੇ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਇਨਨਾ ਅਜਲ ਅੱਲਾਹ ਇਜ਼ਾ ਜਾ ਅਲਾ ਯੁਅਖਰ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਫਿਰ ਮੌਤ ਦਾ ਵੇਲਾ ਆ ਜਾਏ ਤੇ ਵਕਤ ਨਹੀਂ ਕੱਢਦਾ। ਅਸੀਂ ਜੁਦਾਈ ਤੋਂ ਰੋਵੇਂ ਆ, ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਆਪ ਅਹਬਾਬ ਨੂੰ ਮੌਤ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਖਤਮ ਜੇਲਮ ਤੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਆਏ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਚਿਹਰੇ ਬਰਾਦਰੀ ਅਨਸਾਰੀ ਨੂੰ ਤੇ ਹਾਜੀ ਬਰਾਦਰਾਂ ਨੂੰ ਦਿਖਾ ਕੇ ਆਈਏ। ਇੱਕ ਤੇ ਮਰਹੂਮ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦੀ ਦੁਆ ਲਈ ਆਏ, ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਅਸੀਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣੀ ਮੌਤ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਆਈਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਸਾਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਦੇ ਕੇ ਗਿਆ, ਤਿਆਰੀ ਕਰਕੇ ਰੱਖਿਆ ਜੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਚੋਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਹਜ਼ਰਤ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਜਦੋਂ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਵਿੱਚ ਮੌਤ ਦਾ ਤਸੱਵਰ ਪੇਸ਼ ਫਰਮਾਇਆ, ਸੁਣੀਏ ਕੁਰਾਨ ਪੜਾ ਬਾਈ। ਬੜੇ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਉਖਾੜਿਆ ਆਇਆ, ਰੋਂਦ ਨਾ ਮਾਰਿਆ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੜਾ ਹੰਡਾਇਆ ਉਖਾੜੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ, ਪਰ ਪਤਾ ਤੁਸੀਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਿਵੇਂ ਦੀ ਬੋਲਦੇ ਹੋ।
ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੰਜ ਦੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਬੋਲਣੀ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇੰਜ ਦੀ ਤਕਰੀਰ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਉਰਦੂ ਚ ਲੈਕਚਰ ਵੀ ਦੇ ਲੈਣਾ ਸੌਖਾ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ, ਨਾ ਹਿੰਗ ਲੱਗੇ ਨਾ ਫਟਕਰੀ ਤੇ ਰੰਗ ਵੀ ਚੋਖਾ। ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵਾਕੇ ਤਕਰੀਰ ਸੁਣਨੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ, ਮੇਰੀ ਸਿਆਲਕੋਟ ਵਾਲੀ ਥਕਾਵਟ ਉਤਾਰੋ। ਮੈਂ ਰਾਤ ਵੀ ਜ਼ਾਰੀ ਬਾਤ ਇਹ ਵੀ ਕਿਸੇ ਸਫ਼ਰ ਤੇ ਹੋਣਗੇ, ਰਾਤ ਵੀ ਮੈਂ ਹਾਫਿਜ਼ਾਬਾਦ ਸਾਂ, ਸੁਬਹ ਮੈਂ ਘਰ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਬਿਲਕੁਲ ਆਰਾਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵਜ਼ਾਇਫ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਬਸ ਟੁੱਟ ਪਿਆ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਹੈ ਸ਼ਾਹਕੋਟ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਸਰ, ਪਨਵਾ ਪਹੁੰਚਣਾ ਹੈ, ਉੱਥੋਂ ਫਿਰ ਸੁਬਹ ਜੁਮਾ, ਬਸ ਸਫ਼ਰ ਦਰ ਸਫ਼ਰ ਦਰ ਸਫ਼ਰ। ਸਾਈਂ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਨ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਬਾਨ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾ, ਮੇਰੀ ਥਕਾਵਟ ਉਤਰੇ ਤੇ ਚਲੀ ਹੈ ਮਦੀਨੇ। चलो मैं दुआ कर देना, रिजवी साहब आमीन कह देना, मुसाफिर ने कबूल हो जाए। या अल्लाह जेड़ा उच्चा बोले इस साल अपनी अम्मी नाल हज करके आवे, हुण जेड़ा इस तो उच्चा बोले अपने अबू नाल रमजान शरीफ उमरा करके आवे, हुण जेड़ा इस तो हाथ चुक के अपना भी ते नाल दा भी बोले अज रात सोवे ते खावे ते कमली वाला आप आवे। ते तेरा की जांदा जेड़ा इस तो उच्चा बोले अज जाग दे महफिल च हुजूर दा दीदार नसीब फरमा। اللہ نے رضا فرمایا الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ايكم احسن عملا। अल्लाह ने जब कुरान च मौत जिंदगी दा कठिया जिक्र फरमाया, अल्लाह ने मौत दा पहले ते जिंदगी दा बाद च जिक्र फरमाया, फरमाया अल्लाह दी खलकल मौत वल हयात लियबलुअकुम अय्युकुम अहसनु अमला। अल्लाह ने रिजा फरमाया मौत जिंदगी ने सवाल से पैदा फरमाया, असी वेख सकिए ते आत्मान सकिए कौन चंगे अमल करके आदा है। पीरे बहुने दा तर्जमा जे फरमाया, फरमा देने हसन देखे ओए रोन ले ओई तेनु दिता किसे दिलासा ओ उमर मरे दी इंज बिहानी पानी बिच पता सौड़ी सामी बिच कसी तने जिथे परत ना सके पासा ओ मालिक देखो लेखा मंगेसी ओ नती रोन ले तेन दिता किस दिलासा उमर बदे दी इंज बिहानी जिवें पानी विच पतासा। आसान करके अर्ज करा, पानी विच चीनी या शक्कर घोलिए पता लगता है किहड़े वेले घुल गई। इंसान की जिंदगी भी एवं घुल रही है। फरमा देने के उमर बंदे की इंज बिहाने जिवें पानी विच पतासा हो। किसी नहर या दरिया के पुल से जाके बैठो ना, जाके देखा जो जिहड़ा पानी पुल के नीचे तो गुजर जाता कदे मुड़ के वापस आया है। इंज इंसान दे जदों सामा दा आ जिहड़ा बोका पे चलदा है ना, इहनू कीमती समझ आ जे कि जिहड़ा सांस एक बार निकल गया या अंदर चला गया मुड़ वापस नहीं आना, वो नहीं वापस आना। अल्लाह कुरान च बार बार मैनू तुहानू समझा रहे कि बंदे आ अपनी मौत दी तैयारी करके रखी कि जिंदगी नू करीमत जान। हजरत उमर फारूक गुलाम खरीद के लेके आए, ये गुलाम नू बुला के फरमावन लगे मैं तैनू इस वास्ते खरीद के लेके आया कि मैं उमर फारूक जब सुबह उठिया करा ना ते मैनू मौत याद कराया कर, ते मैनू आख्या कर उमर मौत याद है। गुलाम ने सुबह उठना ते रोजाना कहना ना हजूर मौत याद है, फरमाना याद है। गुलाम ने एक दिन आके अर्ज की सरकार मौत याद है, फरमा मौत याद है मगर तू आजाद है। उन्हें अर्ज की को गलती तू कुत्ता ही गुनाह हो गया, फरमा नहीं। अर्ज की हुजूर आजाद क्यों कर दियो, मैनू जग दी आजादियां दा लो सोनिया तेरे बूहे दी गुलामी चंगी। आपने फरमा भाई तेरी जरूरत नहीं ना रही। उन्हें अर्ज की मैं ते टुट जावां पर मौत कौन याद कराया करेगा। उस वेले हजरत उमर फारूक दी अखां च अथरू आए ते आपने फरमाया जब मैं वेख्या मेरी दाढ़ी च इक चिट्टा वाल आ गया, एक चिट्टा वाल आ गया, हुण तेरी लोड़ नहीं जदों दाढ़ी दा चिट्टा वाल वेख्या करांगा आपे मौत याद आ जाया करेगी। एक
चिट्टा वाल आ गया ते मौत करीब नजर आ गई। हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहि सलाम आप इजराइल नाल बड़ी यारी सी फिर हजरत इजराइल मलकुल मौत ने रोज आप दी ज़ियारत ली आना। एक दिन आपने फरमा तू मेरा बेली ते मेरा यार है जब मेरी मौत दा वेला करीब आवे ना ते मैनू जरा पैगाम भेज दे वी मैं तैयारी कर लवां। जिला ओकाड़ा वाले मैनू सच्चे दस्या जे कदे सानू भी ख्याल आया है कि मैं अपनी मौत दी तैयारी कर लवां। कराची जाना होवे वे सारी रात बंदा इंतजाम कर दे आ भी सूट रख लवां मैं अपना टूथ पेस्ट भी रख लवां मैं टूथ ब्रश भी रख लवां सफर ते जाना है तैयारी कर लवां ते एडे लंबे सफर ते जाना है जिथों अज तक मुड़ के वापस भी कोई नहीं आया ते इंसान ने कदे तैयारी कीती नहीं। हजरत खलीलुल्लाह अलैहि सलाम ने फरमाया जद वेला आवे ते मैनूं जरा पैगाम भेजी मैं तैयारी कर लवां। एक दिन अचानक इजराइल अलैहि सलाम आ गए अर्ज की थी नबी अल्लाह चलिए वेला हो गया है। आपने फरमाया रबन की जनी करी दाओ नबी आख्या सी मैनूं पैगाम भेजी मैं तैयारी करनी है। अर्ज की थी नबी अल्लाह मैं तुहानूं तीन पैगाम भेजे ने फरमाया मैनूं तेरा एक पैगाम भी नहीं मिलिया। इजराइल ने अर्ज की थी लजपाला छोटे जे होंदे सो वड्डे हो गए हो ए मेरा एक पैगाम सी जवानी तू बड़े पाया गया ए मेरा दूसरा पैगाम सी ते बाल काले चिट्टे हो गए ए मेरा तीसरा पैगाम सी जदों ए निशानियां पूरियां हो जान फिर समझिया करो मेरे आउण दा वेला हो गया। हजरत इब्राहिम ने फरमाया मैं ते जान लई तैयार हां पर जा जरा मेरे मालिक नु पुछ के आओ कि या अल्लाह नाले फरमाना है इब्राहिम मेरा यार है ते नाले मैनूं मारन लगे अर्ज कीती या अल्लाह कदे यार ने भी यार नु मारया। इजराइल ने जाके अर्ज कीती या अल्लाह तेरे खलील ने पुछया है नाले यार बनाए नाले मारना है कदे यार ने भी यार नु मारया है। अल्लाह फरमा जा मेरे जाके खलील नु कह दे यार ने यार नु कदे नहीं मारे पर यार बोला मन यारा ना भी कदे नहीं कीती। ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਉਂਜ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਬੁਲਾ ਰਹੇ ਜਿਵੇਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਨੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਉਂਜ ਬੁਲਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਯਾਰ ਯਾਰਾਂ ਦੀ ਦਾਵਤਾਂ ਕਰਦੇ ਆ। ਅੱਲਾ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਤੇ ਆਮ ਬੰਦੇ ਦੀ ਮੌਤ ਦਾ ਫਰਕ ਹੈ। ਨੌਜਵਾਨੋ ਇੱਕ ਗੱਲ ਨਸੀਹਤ ਦੀ ਸੁਣ ਲਓ ਮੈਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਛੋੜੇ ਤੇ ਲੈ ਆਵਾਂ। ਹਜ਼ਰਤ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦੁਦੀਨ ਗੱਜੇ ਸ਼ਕਤ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਤੇ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਇਤਨਾ ਵੇਲਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੰਬੀ ਚੌੜੀ ਤਬੀਤ ਤੇ ਲੰਬੀ ਚੌੜੀ ਤਕਰੀਰ ਸੁਣਾਵਾਂ। बाबा फरीद गंज शिकर गुजरे ते माई चक्की चला रही चला रही चला रही चला रही ते बाबा फरीद चक्की वल देख के रोई जा रहे रोई जाए मारी कह लगी वे बाबा रोना क्यों है क्यों है ते आ फरमा लगे बीबी मैं देख लिया कि तेरी चक्की दे दो पाट पत्थर दे ने इदे विच तू दाने सटनी है जद चक्की नु चक्कर लगानी है जेड़ा दाना पाट दे नीचे आ जांदा ना ओ पिसके आटा ही बन जांदा है ते मैनु याद आ रिया है कि मैं देख रिया कि ए दुनिया ते आखिरत भी दो पाट ने ते जेड़ा इंसान इना दोनों दे दरमियान पिस जांदा ना ओ आटा ही बन जांदा है। की बनेगा बंदे दा की बनेगा दुनिया ते आखिरत दे दरमियान फस गया। ते बाबा फरीद रहमतुल्लाह ने वेख के फरमाउन लगे चक्की चलती वे आख के फरीद दीदारों दुआ फुड़ा बिच आन के साबित रियाना को माई कह लगी वे बाबा दरा नेड़े आओ रिजवी सा माई ने पत्थर दा पाट चुके आओ ते कह लगी जेड़े पाटा विच आ जांदे ने ओते दाने पिस जांदे ने पर आ वेख जेड़े किल्ली दे नाल लगणी बाबा ओ दाने बच गए नी ते माई कहन लगी सुन फकीरा रब दिया जरा कन दी दे दे बच गए नी जेड़े बैठे किली दे कॉल पता लग गया जे इंसान दुनिया से आखिरत दरमियान पिस जावे आटे दी तरह पिस जांदा है बचन दा इको ही तरीका है मुहम्मद दे दम दी किली ना लग जा बच जाएगा बच जाएगा बच जाएगा इको ही तरीका मुहम्मद दा
ਦਾਮਾ ਦੀ ਕਿੱਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਜਾ ਲੱਗ ਜਾ ਲੱਗ ਜਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਦਾਮਾ ਦੀ ਕਿੱਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਬਚੇਗਾ ਚਿਹਰਾ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਸਮਝਾ ਦੇ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਵਮਾ ਹਾਜ਼ੀ ਹਿਲ ਹਯਾਤ ਦੁਨੀਆ ਇਲਾ ਲਹਵੁ ਵਲਈਬ ਵਇਨ ਦਾਰ ਅਲਾਖਿਰਤ ਲਹਿਲ ਹਯਵਾਨ ਲੋ ਕਾਨੂ ਯਅਲਮੂਨ ਇੱਡਾ ਵਡੇਰਾ ਬਾਪ ਬਾਪ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਟੁਰ ਗਏ चंगे भले भले लोग हम मेरे को फौत हो गए कई बिस्तर कई साल गुजर गए मौत नहीं आ रही ग्रामीण कदर हजरात दुआवां करदे कि मौत दे दे मेरे बीमारी तो मेरी जान छुट जावे मौत नहीं आ रही कई चंगे भले टुरदे लगे जा रहे मान केड़ी जात है केड़ी चीज ते मान इंसान दा केड़ी मान दे उते अकड़ के चलदे रब्बे काबा दी कसम है जा के चक्कर लगा के कब्रिस्तान दा आ उथे तेरे वर्गे हजारां लेटे जिन्हां नु यकीन नहीं सी के मैं भी मर जाना है सोचदे सन अज ते नहीं ना मरना अज ते मेरी उम्र नहीं ना होई मरण वाली अज ते बच्चे भी छोटे ने अज ते कारोबार भी एस्टैब्लिश करना है अज ते मैं कब्र च जाके अख खुली उन्होंने कल आई ना कल आई ना उन्होंने अखियां जमीन से बंद की खुलियां जमीन के नीचे जाके उन्होंने कल ही ना आ सके मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने लोए लोए ला कुड़ी जे तुद पांडा परना शाम पई दिन शाम मुहम्मद ते घर जाती ने डरना थोड़ी देर दे बाद तेरी जिंदगी दी शाम आने वाली आई फरमाते ने लोए लोए अमला दा पांडा पर लै आ फिर शाह फरमाते ने जदो आखरी वेला आ जाए डॉक्टर नब्जियां फड़िया पै रह जाते हकीम जेड़े वेले कहते ने हूं बच्चा की उम्मीद कोई नहीं जो डॉक्टर कहते हैं घर जाके खिदमत कर लो आखिरी वेला आ गया उस वेले नब्जा फड़िया रह जा मां भी रोंदी रह जाती उस वेले वीर भी रोंदे रह जाते पुत्र वेखते ही रह जाते नौजवान जब आखिरी वेला आता है उस वेले अखा तारे लग जा कद मां वल वेखदा उस वेले कदे बाप वल वेखदा कदे यार वीरा वल वेखदा अज मैनू कोई बचा ले मेरे आखा ने फरमाया मरण वाला डुबन वाले की तरह आता है जिमें डुबन वाला हथ मार दे कोई चीज हथ च आ जाए मैं बच जावा मरण वाला भी वेखदा कोई बचा ले कोई बचा ले पर मियां साहब फरमा दे ने तू बेली ये सब जग बेली ते अन बेली भी बेली उस वेले दा कोई नहीं बेली जदों जासी जान अकेली जदों रूह परवाद कर जाती है बड़े बड़े प्यार वाले थोड़ी देर रो के बड़े बड़े करीबी रिश्तेदार भी आखते ने जनाजा जल्दी रखे आजे असा बड़ी दूर जाना है जदू जनाजे दा वेला आंदा है तेरे गुस्सा दा वेला करीब आंदा है तेरी घड़ी भी उतार लेंदे कीमती अंगूठी भी उतार लेंदे तेरा बोसकी दा सूट कट के उतारिया जांदा उस वेले तेनू गुस्सल भी बेगाने लोग दे के जांदे ने कदियां ते उठा के बेगाने लोग कब्रिस्तान लै जांदे ने जदू जनाजे दा वेला आंदा है तो करके कबर च रख देने अज तक कबर च कोई किसी दे नाल नहीं लेते आ बड़े बड़े प्यार वाले पहले मिट्टी मुट्ठी भर के पा जाते ने ते कबर बना के कहंदे लै बेलिया हुण असी चले अगे तू जाने ते तेरे अमाल जान अगे तू जाने ते तेरा रब जाने मियां साहब फरमांदे ने लप्पी बुक्की
पाके देखर दे देर उचेरा बड़े दुरोद घरानों दे ते मुड़ नहीं पाऊंगे फेरा चुप नहीं करी दे आए लख दिल से तुर गई और पिछोड़ा पाके उन जाइए के पासे नौजवानों दुनिया कहना दी तारीख गवाए यूसुफ वर्गे परामानु खूज सुटन वाले भी पराने पर करबला दी तारीख भी गवाए हुसैन वर्गे वीर तो बाजू कटान वाले भी पराए ने ओ खूज सुटन वाले भी पराए ते बाजू कटान वाले भी पराए ने अजे ना वीरा ने दसे आए साडा वीर ते डर के आए पर असी खूज सुटन वाले नहीं अपने वीर दी यादा मनाने वाले आए मियां साहब ने फरमाया वीर वीरारी हे वीर वीरारियां बावे पाप सिरा ताज मुहम्मद हे मावा ठंडिया छावा बाप दा पुत्र चला गया चला गया चला गया भाइयों दा भाई ते वीर चला गया गिरामी कदर हजरात कितने करीबी रिश्ते सारे दुख ते गम अपना अपना लेके बैठे सारे नु अपना अपना गम है याद रखिएगा एक गम जे मैं तुहानू सुनावा ना बाबा आदम अलै सलाम तो लेके ते विछोड़ा किनू कहंदे ने ते जन्नत च विछोड़ा आदम ते हव्वा दा हो गया सी इंसान पहले दिन जमीन ते विछड़िया ते विछोड़े दी शक्ल च उतरिया सी ते विछोड़ा पहले दिन इंसान दी जिंदगी च आया विछोड़ा की बलाए बाबे फरीद ने फरमाया सी विछोड़ा ना किसे दे पेश आवे किसे दा यार ना परदेस जावे जद नबी पाक ने दुनिया तो पर्दा कीता ना ऊंटनी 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 जिदा नाम गदाबास सी ऊंटनी जिदे ते मेरे नबी सफर फरमांदे सन तेरे दिन ऊंटनी मेरे नबी दी कब्र कोल बैठी गई ना कुछ
कुछ खावे खावे ना कुछ पीवे सरकार दा भी छोड़ा बर्दाश्त ना आया तेने मदीना दे एक कुएं च छलांग मार के जान कुर्बान कर देती कर देती ओ कदा कदा या फूर जदा नाम सी जिद ते नबी पाक सवारी फरमादे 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 नबी करीम दे बिछोड़े च तेरे दिन मदीना दी गलियां च ओ कदा फिरदा रहया ओ बेजुबान किसे नु पुछ ते सकदा नहीं के कमली वाले किथे गए पर नबी पाक नु मदीने दी गलियां च कदा ढूंढदा रहया सरकार नजरी ना आए ते ओने मदीने दी दीवारां नु टकरा मार मार के जान कुर्बान कर देती कर देती बिछोड़ा की बला है नबी पाक ने दुनिया तो पर्दा फरमाया थे हदीसे पाक के चौदह जिन्हें सहाबा खड़े सन उन्हें कुल बैठे ना गया ते जिन्हें बैठे सन खड़े ना हो सके लोग इंज रोए के मदीना ते क्या बात है उस दिन इंज लगता सिर्फ मैं मकान में दिया छत्ता उड़ जाऊँ दिया बिछोड़ा की बलाए हजरत बिलाल हबशी की हालत हो गई कि सारा दिन मदीना दिया गलियां चलों दे ते बच्चों ने पूछते ने बच्चे हो किधर कमली वाले बच्चे हुजूर दा नाम सुन के रोन लग पैदे ने ते हजरत बिलाल हबशी फरमाते ने कि किसी नु कमली वाले नजरी आए ना ते मेनू जरूर विखाया जे हजरत सिद्दीक अकबर दी हालत हो गई सारा दिन मदीने दे बाहर खड़े रहंदे ने शाम वेले घर आंदे ने ते रोंदे ने ते घर वाले पुछदे हुजूर ते किथे गुजारिया ते रोके फरमाते ने मदीने दे बाहर जाके रस्ते वेखदा रिया होरे किसे राह च मेरा बाही वापस आ जावे किसे राह च मेरा बाही वापस आ जाए नबी पाक दे सहाबी हजरत अब्दुल्ला बिन ज़ैद उस वेले खेतों पानी दे रहे ते जमान पुत्र ने जाके आख्या अबू जी नबी पाक दुनिया तो पर्दा कर गए जे सहाबी ने मुड़ के पुत्र वाल भी नहीं देखा आसमान वाल वेख के कह लगे जे तेरा महबूब भी टुर गया ते इन अखियां दा मकरना भी की है इन अखियां दा नूर वापस ले ले तेरे महबूब दे बाद किसे होर नु ना वेखा किधर अखियां दा वुज़ू ना टूट जावे अखां नबी ना हो गईयां मियां साहब ने फरमाया ना कि दीदे दिल पर वेखन कारण तीन दिल पर क्यों रखा जिन अखियां ना दिल पर दिसे पाठ पवन ओ अखां ओ अखियां भी की करनियां ये माही वे नजरी ना आउन ओ की करनियां अखियां बिछोड़ा की बलाए आरबे कड़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमा दे ना यार जी ना आंदे ए प्यारे आए बिछड़न कौन रवे मुड़े थोड़ा रोग मुहम्मद ए जिस दा नाम छोड़ा ए सौ रोगां दा इक रोग मुहम्मद ए जिस दा नाम छोड़ा नौजवान हजरत बिलाल हबशी तो नबी दा विछोड़ा बर्दाश्त ना होया एक दिन मदीना तैयबा छड़िया ते मुल्क शाम वाल टुरदे जा रहे ते लोगों ने पता लग्या हजरत बिलाल मदीना छड़ के जा रहे ने लोगों ने रस्ता रोक आख्या बिलाल असा तेन मदीना छड़ के नहीं जान देना आपने फरमाया मेरा रस्ता ना रोके अज मैं मदीना छड़ के जा रहा हजरत सिद्दीक अकबर आके खड़े हो गए फरमान लगे बिलाल मदीना छड़ के जमीन आपने फरमाया अबू बकर जी जे अपने लिए खरीदिया जे मैं नहीं जाता जे यार लिए खरीदे आज ते आज मेरा राना रुके आज मैं की करा मेरा मही बाज मदीने दिल नहीं लगता आमा दसा भी छोड़ा चिड़ी बनाए हजरत बिलाल मदीना छड़ के जा रहे सारे मदीना तैयबा वाले रो रहे मदीने दे मार जाके हजरत बिलाल ने मुड़ के मदीने वाले बैठे आओ ये मदीना दिया खजूरा दे दरख्त नजरी आए फरमा देने उचिया लमिया ए लाल खजूरा ए पत जिना दे सावे इस दम नाल परीत असाटी सकुयो दम नजर नया वे गलिया साखो सुजड सीवन साखो बेड़ा खावन आ वे गुलाम फरीदा उठे की बसना जिथे यार नजर ना आवे
हजरत बिलाल ने मुल्के शाम डेरे लाए एक अद्धी रात वेले रोदिया रोदिया हजरत बिलाल दी अख लग गई कमली वाले खाब दे अंदर आए फरमाया बिलाल मेरे नाल नाराज अर्ज की थी कमली वाले यार मैं ते तेरे गुलामा दा गुलाम फरमाया मेरा मदीना क्यों छड़े आई अर्ज की थी कमली वाले आओ तुसी नजरी नहीं आउंदे मैनू गलियां सुजियां लगदियां ने नबी करीम ने फरमाया उठ बिलाल मदीने आ जाओ मेरा तेनू मिलन जी पिया कर जाई अद्धी रात वेले अख खुल गई ये सुपने अंदर मेरा माही मिले ते मैं गल विच पा लिया पावा डर भी मारी अख ना खोला किते फेर भी छड़ना जावा बिलाल रोते मदीना तैयबा आया मस्जिद नबी दे अंदर आके कदे इस नु करी च जांदे ने कदे इस नु करी च जांदे ने अर्ज करदे ने कमली वाले आ बड़ी दूरों बुलाया आई तेरा बिलाल ए दीद करा दे आके नबी पाक दी कब्रियां पर नु कलावा मारे आ अर्ज कीती उठ सोने आ तेरा बिलाल आया आई सारे मदीने च कोहराम मच गए अज कमली वाले दा बिलाल आया है सहाबा ने फरमाया बिलाल ओ अजान सुना ते जड़ी नबी नु सुना दा रहे आए बिलाल ने फरमाया अगे अजान पढ़दा रहे हां अजान वाला वेखदा रहे हां अज कमली वाले नजरी ना कलेजा फट जाएगा हजरत इमाम हसन हुसैन आ गए कहन लगे चाचा बिलाल ओ अजान सुना दे जड़ी नाने नु सुना दा रहे आए नबी दे दोतड़िया नु सीने नाल लाया बिलाल नबी दे मिंबर दे सामने खलो गए जिस वेले बिलाल ने अजान शुरू की थी ओ काड़ा वाले भी छोड़ा केड़ी बला है इमाम इब्ने असाकर ने लिखे आ बिलाल दी आवाज गूंजी मामा दूध पीला दे बच्चे नु सुट के दौड़ पईया गवारियां बच्चियां रोंदियां गलियां च आ गईया निके निके बच्चे मदीने दी गलियां च रोंदे बच्चे कहंदे ने अम्मा बिलाल आ गया है नबी कदों आना है बच्चे भी रोंदे मावां भी रोंदियां ने ये दुनिया डाडी ते असियां माड़े ते डरदे उफ नहीं करदे टुट जावन महबूब जी ना दे ओ ना जूते आए मरे हजरत बिलाल ने अजान पढ़ दे आओ फरमाया अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह हजरत बिलाल दे कोलों अजान सुनी नबी पाक दे जिक्र ते चीखां बुलांदे हो गईयां हजरत बिलाल ने अखां खोलियां नबी दा मिंबर खाली नजरी आया चीख मार के जमीन ते बेहोश हो गए तीन दिन दे बाद होश आया उठ के मदीना तैयबा छड़िया मुल्के शाम वल टुर पई नबी दी कब्र वल मुड़ के वेखे आ फरमाते हिजर ते राजे पानी मंगे ते ना खून ना दे गेड़ा जी करदा एनु कौन बिठा के ते दर्द पुरान छेड़ा حضرت بلال دا آخری ویلا آیا تے آپ ہس رہے سن تے بیوی رو رہی تے بیوی پوچھ لیے میں رونی ہوں تسی تو ہس دیو فرما تو میرے وچ چھوڑے تو رونی ہے تے میں ہسنا جو قبر چ میری میرے معافی نہ ملاقات ہوے گی اج میرے محبوب نال میری ملاقات ہو نہیں گرامی قدر حضرات بس اے آخری شعر کہندے نے سنا دیو انہاں ہو رکھیا مگر میں تنا ملتا جلدا سنا دینا کری شاہ صاحب سنا دیو انہاں ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ
कलियां छड़न के दस की में दिल परछाइए जड़ी लागे सीन दस का दे नाल बुझाइए केड़ा रुसे नाले साडे असी रो रो किन्नो मनाइए आजम यार यारां नूं मिल दे किन्नो सीने लाइए अल्लाह दी बारगे च दुआ करना नबी पाक दी आल औलाद दा सदका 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 उन रातां दा जिहड़ी नबी करीम ने गारे सौर ते गारे हिराज गुजारियां अल्लाह मरहूम दियां खबर दियां रातां दी मुनव्वर फरमाए सबरे हुसैन दा सदका सदका अल्लाह उन्हां दे वालिद गिरामी नूं उन्हां दे भाइयां नूं उन्हां दे बेटियां नूं अहले खाना नूं अल्लाह करीम सबर जमील दी तौफीक अता फरमाए उन्हां दी आखिरत दी मंजिल रब तआला आसान फरमाए आमीन व आखिर दावा अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।